मेमे साउंड इफेक्ट। मेमे साउंड इफेक्ट क्या होता है ये तो आपको पता ही होगा दोस्तों, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। मेमे साउंड इफेक्ट वो इफेक्ट होते हैं जिससे कि जितने भी रोस्टिंग चैनल हो गए या फ़नी चैनल हो गए, जैसे बीवी की वाइन्स हो गए, अमित बढ़ाना हो गए, या बड़े बड़े जितने भी चैनल हो गए जो रोस्टिंग करते हैं या फिर कॉमेडी वीडियो बनाते हैं, तो उनके लिए ये मेमे साउंड इफेक्ट का यूज़ वो अपनी वीडियो में करते ही हैं। आपने देखा भी होगा, थप्पड़ की आवाज़ आती है या फिर सैड की आवाज़ आती है, जैसे कोई सैड सीन है तो उसके बैकग्राउंड में जो आवाज़ आती है, या फिर कोई फार्ट की आवाज़ आती है, जैसे कोई पाद मार रहा है उसकी आवाज़ आती है, रॉकेट की आवाज़ आती है। तो इन साउंड इफेक्ट जो वीडियो में जान ले आते हैं उन्हें मेमे साउंड इफेक्ट कहते हैं दोस्तों। तो ये आप अपनी वीडियो में कैसे यूज़ करोगे और कहाँ से यूज़ करोगे और ये आपको कहाँ से मिलेंगे, आज की वीडियो में हम आपको पूरी डिटेल देने वाले हैं दोस्तों। तो डिटेल देने से पहले इस वीडियो को पूरा जरूर देखना है, वीडियो बहुत ही छोटी होने वाली है, 2 से 3 मिनट की दोस्तों। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो दोस्तों प्लीज़ इस लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो एक घंटी का निशान है उसे दबा के ऑन कर लीजिए, ताकि आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ एक एप्लीकेशन के बारे में जो कि आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट देती है। मेमे साउंड इफेक्ट या फनी साउंड इफेक्ट कह सकते हो आप उसको। तो सिंपली आपको जाना है प्ले स्टोर में। जैसे आप प्ले स्टोर में जाते हैं दोस्तों, आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, इसका नाम है मेमे साउंड इफेक्ट और ब्रैकेट में लिखा हुआ है मेमे साउंड बोर्ड। नॉर्मली आप मेमे साउंड बोर्ड भी लिखोगे तब भी ये एप्लीकेशन आ जाएगी। इसका इंटरफेस आपको दिख रहा होगा, ऐसा होगा इंटरफेस। ये 202 MB की यह एप्लीकेशन है दोस्तों, काफ़ी जगह घेरती है। इस एप्लीकेशन की रेटिंग आप देख सकते हो 4.6 की रेटिंग है और यहाँ पे आप रिव्यू पढ़ सकते हो, लोगों के बहुत ही अच्छे रिव्यू है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको बहुत ही साउंड इफेक्ट अच्छे मिल जाएंगे दोस्तों। इस ऐप को मैं अभी डाउनलोड नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मेरे अभी फ़ोन में इतनी स्टोरेज नहीं है 202 MB। तो मैं सिंपल इसको बताया था, सिंपली जैसे इसको आप इंस्टॉल करोगे दोस्तों, ये इंस्टॉल होने के बाद सिंपल इसको ओपन करोगे तो वहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जिनका यूज़ करके आप अपनी वीडियो में जान ला सकते हो दोस्तों। अपने ऑडियंस को अपने और करीब लेके आ सकते हो दोस्तों। बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन का इंटरफेस देख सकते हो, ऐसा है। तो प्लीज़ इसको डाउनलोड कीजिए दोस्तों, बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन होने वाली है दोस्तों। तो दोस्तों मैं बता सकता हूँ कि अपनी वीडियो में आप जान इसको आसानी से डाल सकते हो। यहाँ पे आपको हर तरह के साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जो कि एक नॉर्मल यूट्यूबर को चाहिए होते हैं अपनी ऑडियंस को अपने करीब लाने के लिए। और बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, इसे जरूर डाउनलोड कीजिए। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। इस साउंड इफेक्ट से रिलेटेड अभी कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर पूछिए, आपके हर सवाल का जवाब देंगे। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए दोस्तों, शेयर भी कीजिए ताकि बहुत से लोगों को इस यूजफुल इंफॉर्मेशन के बारे में पता चल सके दोस्तों। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर जाना और साथ में नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाना ताकि आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले। आपका नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।